कल से ये बारिश शुरू है। नागपुर जिले के मौदा, पारशुनी, रामटेक इस परिसर में सूर और सांड नदी करके है, उसमें जम से बारिश होने की वजह से उसमें बाढ़ आ चुकी है। और इस बाढ़ के वजह से करीबन 100 गांव मुख्य शहर के जो रास्ते हैं उस पर टूट गए। उधर की बिजली भी जा चुकी है, मोबाइल कनेक्शन भी बहुत मुश्किल से लग रहे। और खेती का करीबन एक 25 से 30 हज़ार एकड़ पहले अंदाज ऐसा लग रहा है कि 25 से 30 हज़ार एकड़ खेती ये पानी के नीचे आ चुकी है, ऐसा लग रहा है। वो गांव में क्या स्थिति है जो डूब गए? वो गांव में लोगों को खाना पीना तो नहीं मिल रहा, उनके पूरा करीबन 4 से 5 फीट उनका घर पानी में आ चुके हैं। और खेती तो गई है पर घर भी 4-5 फुट पानी में आ चुके हैं। और 100 घर के आसपास नागपुर शहर से उनका संपर्क टूट चुका है। 100 गाँव का संपर्क तालुके से और नागपुर जिले से टूटा है और गांव का इंसान गांव में कोई बाहर संपर्क नहीं हो रहा है। और मेरा सरकार पे आरोप है कि ये जो गांव में जो पानी घुसा है, अनेक सालों से, बहुत दिनों से गांव में पूर का पानी जाता है। इसके कारण शासन ने कुछ तो भी पूर संरक्षण के काम करना चाहिए था, वो नहीं करने की वजह से गांव में पूर की परेशानी ज़्यादा बढ़ी है।